मेरे प्यारे भारतवासी बहनों भाइयों, आज मैं आपको आयुर्वेद के द्वारा बनाई गई दवाइयाँ जो दमेगी, जिसकी खाने से आपका दमा चाहे 10 साल से पुराना हो चाहे 20 साल से पुराना हो, फकीरों द्वारा दिए गए नुक्ते मैं आपको बताना चाहता हूँ। आग का दूध 150 ग्राम ले लीजिए, 50 ग्राम खुरासानी अजवाइन, 50 ग्राम देसी अजवाइन, इन दोनों अजवाइनों को अच्छी तरह धो के साफ कर लें। अच्छी तरह धो के साफ कर लें ताकि उसके अंदर कोई रेता कंकर न रह जाए, और उनको आग के दूध के अंदर अच्छी तरह भे डालो। 2 दिन पड़ी रहने के बाद उसको आग के ऊपर मिनी मिनी अपना मिट्टी के बर्तन में, जैसे कुज्जा लो, उसके अंदर अच्छी तरह धीरे धीरे मिनी मिनी आग पर पकाओ। जब उसका रंग काला और भूरा हो जाए उसको उतार लो। उसको उतारने के बाद उसको ठंडी हवा में सुखा दो। सुखाने के बाद उसको घोटे और कुंडे से अच्छी तरह रगड़ लो। रगड़ने के बाद जब दमा है, किसी को 1 रत्ती की मात्रा शहद के साथ गर्म पानी के साथ सुबह शाम लें। और इसके साथ अगर ज़्यादा बीमारी है पुरानी, उसका कफ केतु रस, श्वास कठार रस 1-1 गोली ये भी आप साथ ले सकते हैं। और कोई कफ सर्प जैसे है किसी कंपनी का हो, वो भी आप 2-2 चम्मच ले सकते हैं। इसके अंदर जो परहेज है, तली हुई चीज़ें, घी, परांठे, पकौड़े, दही, लस्सी, ये आप 1 महीने के लिए बंद कर दें। उसके बाद आप जो मर्जी खा सकते हैं। आप बिल्कुल ठीक होंगे, 100% ठीक होंगे, क्योंकि मैं 30-40 साल से अनेकों मरीजों पर बढ़ चुका हूँ जो बहुत तंग थे, अंग्रेजी दवाइयाँ खा खा के दुखी हो रहे थे। अब वो बिल्कुल ठीक हैं। जय भारत, जय हिंदुस्तान।